अनबॉक्सिंग वीडियो लाई हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं बारबी अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबा देना। तो आप लोग मेरे वीडियो को देखते जाइए। देखो मेरा बारबी अच्छा है ना? तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। अच्छा है, पर ये क्योंकि छोटा सा बारबी है। ये इसकी मम्मी है और ये उसकी बेटी है। चलो आपको मैं इसको पूरा खोल के दिखाती हूँ। तो ये देखो कितना अच्छा बारबी है। और ये जो बड़ा बारबी है ना, वो मेरे कलर से मैचिंग करती है और ये बहुत क्यूट है। इसका सैंडल भी रहता है, उसकी मम्मी का भी सैंडल रहता है। तो इसके साथ एक हेलमेट आया है और ये देखो। तो इसके साथ एक साइकिल भी आया है। ये देखो इसकी बेटी का ड्रेस क्यूट है ना? इसको भी रखते हैं। और ये देखो और एक ड्रेस है जो सर्कल सर्कल टाइप का है, इसकी मम्मी का। और एक ये फ्रॉक्स है, देखो। और ये एक ग्रीन कलर का ड्रेस है। ये एक बारबी है मेरे पास और जो उसका हैंड जो मूवेबल है और उसका हैंड ना मूवेबल नहीं है क्योंकि वो उसका हैंड ना ऐसे ऐसे हिल सकता है और इसका नहीं हिलता है। और इसका ड्रेस ब्लू कलर का है और ये इसका गाउन है पिंक कलर का, देखो। और ये बहुत प्यारा है, पिंक कलर का मेरा फेवरेट है और ये मम्मी ने बनाया है, बहुत अच्छा है। आपको मैं इसको पहन के दिखाऊंगी। ये देखो बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। मैंने इसको ड्रेस पहना भी दिया है, अच्छा लग रहा है ना? तो इसका नाम है एंजली और इसका नाम है प्रीति। और आप लोगों को इन दोनों बारबी से कौन सा बारबी अच्छा लगा कमेंट में जरूर बता देना। और ये छोटे बारबी का नाम है रेनी। तो आज का वीडियो ये प्लान करते हैं, ज़्यादा लंबा नहीं करते। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।